ये लड़की इस तरह कूद रही है, तभी इसका जूता कीचड़ में जाके फंस जाता है। तो अब ये लड़की इस लड़के को आवाज देती है और ये लड़का वहाँ आ जाता है। तो अब ये लड़की अपने लिए कीचड़ में भी कूदने वाला जूता बनाने बोलती है। तो अब ये लड़का इन जूते के निचले हिस्से पर स्प्रिंग लगाने लगता है और इसे स्क्रू लगाकर टाइट कर देता है। अब आगे जो होने वाला है उसे देखकर चौंक जाओगे, पर वो देखने से पहले कमेंट में लव यू मॉम लिखकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लास्ट में जब ये लड़की जूता को पहनकर कीचड़ में भी आसानी से कूद पाती है।